अपनी रॉयल एनफील्ड मेटेओर 350 में नहीं, देखो क्या इशू आ गया, इंजन टैपेट का इशू आ गया। यहाँ से कुछ तो भी आवाज़ आ रही है, पता नहीं क्या आवाज़ है। आदि के सर्विस सेंटर में गया था, उन लोग ने बोला था कि टैपेट का इशू है, तो देखते हैं यार, चेक करवाते हैं अभी वापस, इसका सॉल्यूशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा। क्योंकि यार ये इसमें जो आवाज़ है ना बहुत बेकार आ रही है, मतलब कानों में ना चुभ रही आवाज़। ये देखो ध्यान से सुन लो एक बार।